एक ट्रक ड्राइवर रमेश रोज रात दिन मेहनत करता था परिवार पालने के लिए। पर सड़कें खराब, थकान और कमाई की चिंता उसे तोड़ देती। एक दिन लंबी यात्रा पर जाते समय ट्रक बीच जंगल में खराब हो गया। निराश होकर वह भगवान हनुमान का नाम लेने लगा। तभी उसे याद आया कि हनुमान जी ने संजीवनी पर्वत उठाकर भी हार नहीं मानी थी। रमेश ने हिम्मत जुटाई, ट्रक की मरम्मत की और सफर पूरा किया। घर पहुंचकर उसने सीखा, मुश्किलें पर्वत जैसी होती हैं, पर विश्वास और धैर्य से हर रास्ता पार हो सकता है। हर हर महादेव।